टेक टू रिव्यूज़ के इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करेंगे फ्लेक्सिबल कीबोर्ड का और इसका रिव्यू करेंगे। ये फ्लेक्सिबल कीबोर्ड ना मैंने लास्ट 2 महीने तक यूज़ किया है और अब मैं आपको अपना रिव्यू आपके सामने रखने। तो चलिए सबसे पहले इस कीबोर्ड को डब्बे में से बाहर निकालते हैं। चलो अब कीबोर्ड डब्बे से बाहर आ गया है और कीबोर्ड का कलर रेड कलर है और बहुत ही वाइब्रेंट कलर है, लुक में बहुत अच्छा लगता है और ये रबर के मटेरियल से बना हुआ है। अब मैं आपको ये कीबोर्ड ना ओटीजी केबल के थ्रू अपने टैबलेट से कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ कि इसका टाइपिंग और फीडबैक वगैरह कैसे रहता है। तो चलिए आपको इसको कीबोर्ड से कनेक्ट करके देखते हैं कि इसके लिए इसको टैबलेट में कनेक्ट करने के लिए ओटीजी केबल यूज़ किया है। तो चलिए देखते हैं। इसमें एक दिक्कत आती है कि जब आप क्लिक करते हैं तो इसका फीडबैक साउंड आपको नहीं मिल पाता है। इसकी वजह से ना आपको पता नहीं चलता कि कीप्स हुई है या नहीं है, आपको देखना पड़ता है। लेकिन ये बहुत कंफर्टेबल है, कहीं भी अगर आप ट्रैवल कर रहे हो, घूमने जा रहे हो तो आप अपने आसानी से इसको फोल्ड करके आप अपने बैग में कैरी कर सकते हो। अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो अमेजोन से आप नीचे दिए गए लिंक पर से आप परचेज कर सकते हैं। Thank you for watching this video. If you like this video, do like. If you love this video, please subscribe to our channel. Stay tuned with us. Thank you.